तो दोस्तों आज मैंने इस मोटर के साथ एक बड़ा सा एक्सपेरिमेंट करने वाला है। तो आप सभी ने जानता है कि इस मोटर 5 वोल्ट बैटरी में चलता है, लेकिन मैंने आज इस मोटर को 220 वोल्ट करंट दूंगा। तो देखते हैं कि इस मोटर क्या चल पाएगा। तो चलो फटाफट वीडियो शुरू करते हैं। तो आपने देखा हो कि इस मोटर 5 वोल्ट बैटरी में अच्छे से चलता है, लेकिन इसको मैंने अभी 220 वोल्ट दूंगा। 220 वोल्ट देने के बाद मोटर का हालत कुछ ऐसा है, लेकिन मैंने अभी इस मोटर को 5 वोल्ट बैटरी में लगाऊंगा। तो देखते हैं कि इस मोटर चल पाएगा क्या नहीं। Oh my God! तो भाई मुझको यकीन भी नहीं हो रहा है, तो अभी भी मोटर सुपर फास्ट चलता है। तो ऐसे कुछ इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल को अभी भी सब्सक्राइब करो।